कटकु जबत होईछि बेआईनी कप सिरफ मरकतनगर थाना चढ़ाऊ कर 4,15,000 टंकार बेआईनी कप सिरफ जबत करने सहित दुई जन को गिरफ्त कर पुलिस सहित आउ किछि संपृक्ति अच्छी से तदंत जारी रखिथिबा सांबादिक सम्मेलन सूचना दैछन्ति पुलिस। तेबे एही बेआईनी कप सिरफ काहेकि काहाकू बिक्री होतला से तदंत पर स्पष्ट करा जिवो। एही कप सिरफ रे मिसुथिला N10 निशा टैबलेट तापरे 100 ml रो एही कप सिरफ बोतल 110 टंकार बिक्री करा जाउतला। प्रकृत कथा हला कि मत भली एहाकू सेवन कले कोनोसी बासना हुए नाही हेले निशा किंतु चोरी होइथाय। खूब कम दाम रे एसबु मिलुथिबारु साधारणतः कॉलेज पढ़ुआ पिला एहार मुख्य ग्राहक साजुचंती। तेणु एक विश्वस्त सूत्रରୁ खबर पाई पुलिस चढ़ाऊ करथिला एवं 4 लाख कप सिरफ को जब्त करिछि। विभिन्न कंपानी अच्छे तो गोटे गोटे मिसिक कोटा गोटे भल ना लगे कोटा रही इलिगाल नुह तथापि तो सरकार केते गोटे कंपानी जान सर मुझे जाननी है इलिगाल मोर सर मेडिसिन दुकान ना कि सर मुझे कौन जाननी सर मत मागनी सर जो वयस्क लोक मागनी दे आज्ञा 2 दिन में 15टा 10टा मुझे दिए आज्ञा कई सर नथिले मुझे सर मासक मु 4-5 हजार टका बिकी चौद्वारू दिल्ली साई घर जो लाट्रिन पाखे गोटे स्टोर रूम थिला से 26 कार्टून मिलला 26 कार्टून टोटाल 3,169 कप सिरप मिली जोटा कि पडेन जोटा कि सरकार देन अच्छी सेगुड़ा से लुचेक रखी बाहर किसी लोक सप्लाई करते से कहला से किसी डिटेल्स कहनी किसी तदंत चलती तदंत पर सब जना अधिक आलोचना करबा सोमरंजन चौधरी आम प्रतिनिधि आम सहित जोड़ी होती। सोमरंजन गुरुत्वपूर्ण कथा है कि पुलिस हाथ में एक बड़ सफलता लगी आम कहीपर कारण 4 लाख ऊर्ध्व टंकार कप सिरफ जबत कर साधारणतः कॉलेज पढ़ुआ छात्र छात्री माने एहाकू व्यवहार करथुबा ने एक सूचना सामना को आसुची। अपडेट सूचना कौन रखुचंती देखो सौम्या जो निशा द्रव्य कारबार उपर पुलिस जो चढ़ा रही ये हूँ तार गोटे प्रतिफलन तेणु एत मात्रा 4,15,000 टंकार बेआईन कप सिरप जबत हवा गोटे पटे पुलिस बड़ सफलता और अन्य पटे कह जो 2 जन व्यक्ति गिरफ होती सहित आउ कार लिंक अच्छी कि नहीं पुलिस बर्तमान पूरा घटना को खोलताड़ करुच्ची। तेज सौम्या कहीं कप सिरप बहु मात्रा बिक्री होची कहीं सस्ता मिलूँ 110 टंकार 100 ml गोटे बोतल मिलूँ जेहेतु N10 टैबलेट मिलूँ निशा टैबलेट नाइट्रोजन 10 टैबलेट तो ये मिक्स होगा या निशा द्रव्य भाव व्यवहार कर खास कर जो मैंने कॉलेज पढ़ुआ युवक रही से बेसी मात्रा व्यवहार कर यदि यही ढंग से कारबार बढ़ी बढ़ी चले तो क्यों ना क्यों निशा द्रव्यर चालान वृद्धि पाइब और सहित निशाड़ी मान संख्या वृद्धि पाइब जहाँ परवर्ती समय अपराधिक कार्यकलाप प्रश्रय दूसरी पुलिस एक प्रकार कही। तेज गोटे कथा हूँ जेहेतु 4,10,000 टकर एत विपुल परिमाण कप सिरप जबत होती प्रथम कप सिरप मार्केट को आसूची केमती जो कंपानी कप सिरप को मार्केट में ब्यान करा तेरे यही कंपानी ओडिशा को यही जो कप सिरप गुड़िक चालान केमती कर किए किणिक आणुंट तेणु पूरा घटना को जब अनुधान करवा पुलिस गोटे सूचना देती गुप्त सूचना कि जो 2 जन गिरफ होती सहित एकाधिक मेडिसिन दुकानी और कौन मेडिसिन होलसेलर संपृक्ति थी कथा पुलिस अनुमान करुच्ची। तेणु केवल ये 2 जन को धरिया पर पुलिस को संपूर्ण सफलता मिलला बोली आम कहीपरानी बर ये 2 जन सहित आउ जो लिंक रही कि जो मैंने लक्षाधिक कारबार आधार कर पुलिस धरबार आवश्यकता रही जदि मार्केट में कप सिरप ब्यान रोचे तेज परवर्ती समय पुलिस जदिव यही 2 जन को गिरफ्त कर सफलता पाई जिते परिमाण कप सिरप जबत होती परवर्ती समय जिला सीडीएम यहाँ पर नजर रखा दरकार कि जो कप सिरप कंपानी को माने ब्यान कर मार्केट में विक्रय उपर से कप सिरप मार्केट को आसुची केमती पुलिस अनुधान चलाई कि 2 जन जो जो दुकानी मान सप्लाई करते से दुकानी मान पुलिस अधिक खोलताड़ कर तेणु जब पूरा घटना को आउ टे पुलिस भल भाव तदंत कर आम आशा करुँ यही 2 जन सहित संपृक्त थी कि 2 जन सहित प्रत्यक्ष हो कि परोक्ष संपृक्त अन्य किसी अपराधी पुलिस धरी पार कि स्पष्ट हो कि कटक विभिन्न मेडिसिन दुकान में जो बेआईन कप सिरप रही है बेआईन कप सिरप क्यों ना क्यों चालान होची बिना प्रेस्क्रिप्शन ने यही सब कप सिरप को किणा जाऊँगी N10 टैबलेट मिसे या निशा द्रव्य भाव व्यवहार तेणु पुलिस जहाँ स्पष्ट करता पूर्व कि ब्राउन सुगर कहतु गंजेई कहतु ए सब को जबत करने सहित ये जो छोट छोट निशा द्रव्य बिक्री होती पुलिस यहाँ कड़ा नजर रही तेणु 2 जन व्यक्ति 4,10,000 टंकार एत परिमाण कप सिरप जबत हवा ये गोटे बड़ सफलता और यह सूचाई देती कि केवल गंजेई और ब्राउन सुगर ता व्यतीत यही सब छोट छोट जो निशा द्रव्य रही यार कटक सहर
व्यापक कारबार चलती सबुठ बड़ कथा 14 अंचल जेहेतु ये 2 जन को गिरफ्त कराई तेणु यही 2 जन सहित आउ कार लिंक रही दरकार पड़े से फोन कॉल रेकर्ड जांच कर 2 जन आम प्रतिक्रिया निहत दुई जन सहित कहार लिंक रोचे दरकार पड़े से कॉल रेकर्ड जांच करा चेर केउ जाए लंबी ताकू खोजापी चेष्टा करा। बहुत बहुत धन्यवाद सौम्यरंजन, आपण तमाम सूचना आम सहित आलोचना करथिला प्रतिनिधि सौम्यरंजन चौधरी।